ये देखो, ओहो अंडरपास के अंदर तो और भी ज़्यादा कैडी आ रही है। अब देखा है, यहाँ मिलेगी खाली रोड, अभी थोड़ा सा अंडरपास का वो क्लियर हो जाए फिर दिखाता हूँ मैं आपको क्या बेहतरीन लगेगी, देखना। ओ भाई क्या बेहतरीन आवाज आ रही है, देख रहे हो, ये देखो, ओ भाई बेहतरीन, बिल्कुल बेहतरीन। ओ भाई सब देख रहे हैं भाई, मतलब बाइक वाले तो ऐसे देख रहे हैं, पता नहीं कौन सी स्पोर्ट्स कार जा रही हो, ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं भाई। दिस इज नॉट अ स्पोर्ट्स कार, दिस इज अ हैचबैक, और वो भी वन एंड ओनली वैगनआर, ठीक है, सदाबहार वैगनआर है। ठीक भाई,